अस्सलाम वालेकुम रिजवान भाई, मनसेरा से। ये अपनी गन अभी आप चेक कर ले, ठीक है। कलम कट बनाया है, मिक्स है, फुल इंटरचेंज है। अब इसके ऊपर टेस्टिंग फायर करते हैं, अब चेक ले थोड़े से करते हैं। ये सिस्टम है। ये इसका निशाना देख लो। ये 5 राउंड थे, ये आपने चेक कर लिया। 5 राउंड पे उधर आपने निशाना भी देख लिया। बिल्कुल ज़बरदस्त तैयार हुआ है, ठीक है। हमारी तरफ से ओके, क्लियर है।